لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين وقال الله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنيات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا او الى امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه او كما قال صلى الله عليه وسلم. عزیز بھائیو, میں نے اس شریف اور یہ دو آیتوں کا انتخاب اس لیے کیا کہ عمومی طور پر رمضان کا مہینہ انسان کے اعمال کا مہینہ شمار ہوتا ہے. ویسے تو ہر وقت مومن کو اعمال کرنے ہی کرنے ہیں. اللہ جل شانہ نے مومن کو اس دنیا میں کچھ نہ کچھ اپنے احکام دے کر کے بھیجا ہے اور اس کو ادا کرنا ہے, لیکن خاص طور پر رمضان کا ایک جو مہینہ ہے اس میں انسان عمومی طور پر نمازوں کی طرف اس کی رغبت زیادہ ہوتی ہے, تلاوت قرآن کی طرف اس کی رغبت زیادہ ہوتی ہے. ایک مستقلاً اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک عبادت دے رکھی ہے جس کو روزہ کہا جاتا ہے. تو یہ سب اعمال ہیں, لیکن اعمال کی اصل جان اور روح جو ہے وہ نیت ہے. اعمال ایک ڈھانچہ ہے اور نیت اس کی روح ہے, اور اسی نیت سے اعمال میں وزن پیدا ہوتا ہے. میں نے سوچا سے اسی سے متعلق میں اپنی اصلاح کے لیے اور ہمارے بھائیوں کی اصلاح کے لیے چند باتیں جو ہمارے اکابر کی نقل کردہ ہیں میں اسے نقل کر دوں, تاکہ تکرار ہو جائیں, سبق ہو جائیں, دلوں پر جم جائیں, ہم اس کو کرنے والے بنیں. حسن نیت ایک بہت بڑی چیز ہے. اس کو کوئی اخلاص سے تعبیر کر دیتا ہے, کوئی اچھی نیت سے تعبیر کر دیتا ہے, کوئی حسن نیت سے تعبیر کر دیتا ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے. قرآن کریم سے اس کا ایک عجیب ثبوت ملتا ہے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکی زندگی گزار رہے تھے تو یہ امیہ ابن خلف اور یہ جو بڑے بڑے لوگ تھے مکے کے بحیثیت دنیا, یہ حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یوں کہنے لگے کہ ہم بھی محمد آپ کی خدمت میں بیٹھنا چاہتے ہیں, آنا چاہتے ہیں, لیکن یہ غربا جو تیرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بلال ہیں, صہیب ہیں, پہلے ان سب کو ہٹاؤ, ان کے بدن سے بدبو آتی ہے, یہ غلام قسم کے لوگ ہیں, یہ حقیر قسم کے لوگ ہیں, یہ ذلیل قسم کے لوگ ہیں, پہلے ان کو ہٹاؤ تو ہم آپ کے پاس آئیں گے. اس بات کے رکھنے کے بعد مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کچھ کچھ بات آ گئی تھی, ایک شبہ کے درجے میں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ ثم العیاذ باللہ. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ بات اس لیے آئی کہ آپ ان کی دولت دیکھ کر کے ان کی طرف لپک پڑے, یا ان کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے, یا کوئی پراپرٹی بنانے کے لیے, یا کوئی جائیداد بنانے کے لیے. اللہ معاف فرمائے, اللہ معاف فرمائے. میرے استاد محترم حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے میں نے ایک عجیب بات سنی تھی. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے علماء کو دیکھا جو نائب رسول ہیں, وہ دو دو انگلیوں سے مسافے کرتے ہیں جو تکبر کی دلیل ہیں. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ مالدار سے معانقہ کیا ہو اور غریب سے دو انگلیوں سے مسافہ کیا ہو. حضرت سے یہ بات کہیں ثابت نہیں.
अलयाज़ बिल्ला कतअन हजरत के दिल में जो बात आई होगी वो इन मालदारों को खींचने के लिए नहीं, और इसलिए भी नहीं कि ये जो गुरबा थे उनकी कोई तहकीर, कोई तजलील, कोई जिल्लती दिल में आ गई, कतअन नहीं। असल में हजरत के दिल में ये बात आई कि ये तो मेरे बने बनाए हैं ही, ये तो सब जन्नती हैं, ये बिलाल, ये सुहैब, ये तो सब जन्नत में जाने वाले हैं, लेकिन अगर ये लोग मुसलमान हो गए जो मालदार मेरे पास आना चाहते हैं तो मक्के में इस्लाम फैल जाएगा, अरब में इस्लाम फैल जाएगा, फिर इनको भी मैं वैसे ही बना दूंगा जैसे बिलाल बन गया, जैसे सुहैब बन गया, मैं वैसे ही इन लोगों को भी बना दूंगा। इस बुनियाद पर थोड़ी सी बात दिल में आई और इस पर अल्लाह की तरफ से एक आयत नाजिल हुई, वला तत्रुद الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها, ये है वो इखलास, हुस्न नियत। पैगंबर न हटाए उन लोगों को, वला तत्रुद الذين يدعون ربهم, जो अपने रब को पुकारते हैं सुबह और शाम, आप इनको अपने पास से बिल्कुल न हटाएं। क्यों, वजह क्या है? पुकारते तो वो भी थे, जो मालदार थे वो भी कहते थे अल्लाह है अल्लाह है, लेकिन इनको आगे वजह बयान फरमाई, युरीदून वजह, इनके पास इखलास है, हुस्न नीयत है, ये अच्छी नीयत से अपने रब को याद कर रहे हैं, हुस्न नीयत। एक आयत में फरमाया, वस्बिर नफ्सक मअल लदीन यदउन रब्बहुम बिलगदाति वल अशी युरीदून वजह, इनको हटाना तो दरकिनार, पैगंबर आप खुद उनके साथ बैठें, वस्बिर नफ्सक, अपने आप को बिठाएं उनके साथ। इतने पर कुरान ने बस नहीं किया, एक जगह इरशाद फरमाया, इदा जाअक अल्लदीन युमिनून बि आयातिना फकुल सलामुन अलैक, अल्लाह अल्लाहु अकबर, लाखों सलाम हो उन सहाबे किराम पर। कुरान की आयात इनके बारे में क्या कह रही है, इदा जाअक अल्लदीन युमिनून बि आयातिना फकुल सलामुन अलैकुम, मेरे पैगंबर तेरे सहाबा तो इतने मुखलिस हैं कि ये तेरे पास आए तो इनके सलाम करने से पहले तू इनको सलाम कर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया, इदा जाअक अल्लदीन युमिनून बि आयातिना फकुल सलामुन अलैकुम। कुर्तुबी ने लिखी है एक अजीब रिवायत, फरमाया आयत का नुजूल हुआ और बिलाल हबशी फतेह पुराने कपड़ों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए, इससे पहले कि बिलाल सलाम करे हजरत खुद खड़े हो गए, फरमाया हनी अल्लाह या बिलाल, मुबारक हो बिलाल तुझे कि मेरा अल्लाह मुझे कह रहा है कि मैं तुझे सलाम करूं। वजह क्या थी? वो इखलास, वो लिल्लाहियत, अल्लाह हम में पैदा फरमाए, वो इखलास, वो लिल्लाहियत, वो उनका दिल जो अल्लाह से जुड़ा हुआ था, लगा हुआ था, मतलूब अल्लाह था और महबूब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह था, बस दो बातें थी उनके नजदीक, कोई तीसरी बात नहीं थी, उनका मतलूब अल्लाह था और उनका महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, यही दो बातें इनके सामने थी। ये अजीब चीज ही, हुस्न नीयत चीज ही अजीब है, इसकी वजह से अजीब जान पैदा हो जाती है। यही वजह है कि अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीब बात इरशाद फरमाई, फरमाया एक आदमी को अल्लाह ताला ने इल्म दिया और वो अपने इल्म को सही इस्तेमाल कर रहा है, लोगों को पढ़ा रहा है, दावत दे रहा है, अपने इल्म पर खुद अमल कर रहा है, जिंदगी इसकी बनी बनाई है। एक आदमी को अल्लाह ने माल दिया, वो अपने माल को सही इस्तेमाल कर रहा है, फजूल खर्ची नहीं कर रहा है, अल्लाह के रास्ते में जहां लगाना है, मदारिस मसाजिद जहां जहां इसको लगाना है वहां गुरबा मसाकीन बेवाओं पर इस्तेमाल कर रहा है। एक तो वो आदमी जिसके पास इल्म है सही इस्तेमाल, माल है सही इस्तेमाल, और एक वो आदमी जिसके पास न इल्म है न माल है, या इल्म है माल नहीं, और वो ये सोच रहा है अल्लाह मुझे भी इल्म मिलता, मैं भी इसी तरह पढ़ाता, मैं भी इसी तरह दावत व तबलीग करता, मैं भी इसी तरह अमल करता, ए अल्लाह मैं आलिम न बन सका, मेरे पास वो इल्म नहीं है, वो फिका नहीं है, अल्लाह वो मसाइल मेरे पास नहीं है जो आपने इनको दिए हैं, या वो माल होता मैं भी इसी तरह सखावत करता, गरीबों को देता, बेवा, इसकी सिर्फ नीयत हो रही है,
वो काम कर रहा है, इसकी सिर्फ नीयत हो रही है। अल्लाह के हबीब फरमाते हुमा फिल अजर सवाऊ, दोनों नीयत में बराबर है, दोनों सवाब में बराबर है। काम करने वाले को जो सवाब मिलेगा, अल्लाह इस मुखलिस नीयत वाले को भी वो सवाब अता फरमाएंगे। और अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे, मेरे आका की बातें बड़ी अजीब, यानी हम हदीस शरीफ को क्या समझते हैं, नबी के कलाम को। आज दुनिया का कोई अंग्रेज कोई बात कह देता है तो हम फूले नहीं सपाते, लोगों के सामने बयान करते। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें, मुफ्ती महमूद हसन साहब हमारे बड़े हैं, हमारे बड़े हैं हजरत मुफ्ती महमूद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह। मैंने हजरत की मजलिस में खुद एक बात सुनी थी, बड़ी प्यारी बात। किसी ने हजरत से असर के बाद यूं फरमाया कि हजरत लोग अंग्रेज का कौल नकल करते हैं। मेरी तालिब इल्मी थी, मैं हिदाया पढ़ता था और मैं देवबंद गया हुआ था, छत्ता वाली मस्जिद के अंदर मैं असर के बाद बैठा हुआ था। किसी ने सवाल किया था, मालूम नहीं कौन थे, कि हजरत लोग यूं बयान करते हैं कि अंग्रेज यूं कहता है कि इस्लाम बड़ा अच्छा मजहब है लेकिन मुसलमान खराब है। ये एक मशहूर जुमला है अंग्रेज का। हजरत ने फरमाया गलत जुमला है, वो पहले रिश्वत दे रहा है इस्लाम की तारीफ करके, हकीकत में इस्लाम ही को बुरा कहना चाह रहा है, लेकिन डायरेक्ट कह देता तो शायद मुसलमान उस पर टूट पड़ते। इसलिए जहनी रिश्वत दी, इस्लाम की तारीफ की, मुसलमान की बुराई की, जिमनन इस्लाम ही की बुराई की उसने। कैसी अजीब बात हजरत ने फरमाई। और अगला जुमला मुझे अभी तक याद है, मैंने नोट किया है, हजरत ने यह फरमाया कि मेरे नबी की ताईद के लिए किसी अंग्रेज के कलाम की जरूरत नहीं है। जिसकी ताईद कुरान कर रहा है उसके लिए अंग्रेजों की क्या जरूरत पड़ी कि फला अंग्रेज ने कहा, फला अंग्रेज ने कहा, फला किसी की। फरमाया उसकी ताईद तो अल्लाह जल्ला शानहू कर रहा है कुरान करीम के अंदर, जगह जगह पर अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ, उसकी ताईद, उसके कलाम की ताईद, कैसे कैसे। वकील ही या रब्बी इन्नहा उलाए कौमुल्ला युमिनून। मुफस्सिरीन का एक कौल यह है कि यहां नबी के कलाम की अल्लाह कसम खा रहा है, वाउ कसमिया है। वकील ही, मेरे पैगंबर तेरे कलाम की कसम, ये ईमान लाने वाले नहीं है, अल्लाह के नबी के कलाम की कसम। तो क्या जरूर, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम तो बड़ा अजीब है। अल्लाह करें कि हम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक कलाम को समझने वाले बने। आका आगे इरशाद फरमाते हैं कि एक आदमी को अल्लाह ताला ने इल्म दिया लेकिन उसने गलत इस्तेमाल किया, किब्र में, तकब्बुर में, शान में, बराई में। या एक आदमी को माल मिला, उसने गलत इस्तेमाल किया, गलत रास्तों पर, फजूल खर्चियों में, और जहां न इस्तेमाल करना चाहिए, शरीयत ने जहां मना किया, जैसे आज शादियों में हो रहा है, गलत इस्तेमाल हो रहा है माल। एक तो उसने गलत इल्म इस्तेमाल किया या गलत माल इस्तेमाल किया। फरमाया एक आदमी वो है जिसके पास न इल्म है न माल है, लेकिन वो ये सोच रहा है मेरे पास भी इल्म होता मैं भी ऐसी शान बताता, मैं भी ऐसी बराई करता, या मेरे पास माल होता तो मैं भी नाचने वालियों को बुलाता, मैं भी फला काम करता, फला काम करता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसने किया, इसने नहीं किया। हुमा फिल विज्र सवाउन, फरमाया दोनों गुनाह में बराबर है। नीयत एक बहुत बड़ी चीज है। नीयत जो है इंसान की नीयत के ऊपर तो बड़े मसाइल हैं। जहन में एक रिवायत आ गई, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं नीयतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही। बहुत इश्काल है इस रिवायत पर, नीयतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही, मोमिन की नीयत उसके अमल से अफजल है। बहुत बड़ा सवाल होता है कि अमल करने वाले ने जो मुजाहदा किया, नीयत करने वाले ने कुछ नहीं किया, फिर मोमिन की नीयत अफजल हो गई, ये कैसे हो सकता है। लेकिन हजरत उलमा ने इसको इस तरह पर हल फरमाया है। हमारे हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने तो एक अजीब बात इस पर लिखी। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नीयत का ताल्लुक बातिन से है, अमल का ताल्लुक जाहिर से है। जाहिर में शुबा है रियाकारी का, लेकिन नीयत में कोई शुबा नहीं है, इसलिए नीयत अमल से अफजल है। और इमाम गजाली ही ने एक अजीब दूसरी ताबीर, हमारे अकाबिर कैसे हैं, अल्लाह ताला ने उन पर कैसे उलूम को खोला था। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि असल बात यह है कि अमल ढांचा है और नीयत रूह है,
और रूह अफजल होती है अमल के मुकाबले में, इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नियतुल मोमिन खैरुम मिन अमली फरमाया कि मोमिन की नियत। और अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत हसन बसरी के हवाले से जो तफसीर बयान फरमाई वो तो बस ऐसी अजीब व गरीब तफसीर बयान फरमाई। फरमाया एक इंसान नियत करता है इखलास वाली और एक इंसान अमल करता है रियाकारी वाला। फरमाया रियाकारी वाले अमल से बिला अमल की इखलास वाली नियत अफजल है। एक इंसान बड़े से बड़ा अमल कर रहा है लेकिन रियाकारी है, मैं कुरान पढ़ रहा हूं इसलिए ताकि लोग मुझे सूफी कहें, और एक आदमी ने नियत की है लेकिन उसकी नियत में इखलास है, मेरे कुरान पढ़ने वाले अमल के मुकाबले में उसकी नियत अफजल होगी। इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नियतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही। इसलिए ये जितनी तफसीरें होगी वो सब तशरीह है कलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप तो जवामेउल कलीम थे, सारे ही मतालिब इसमें हो सकते हैं। इसीलिए हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल्लाह ताला ने इस उम्मत को दो चीजें बड़ी अजीब अता फरमाई, तौबा और नियत। तौबा और नियत, फरमाया नियत मादूम को मौजूद करती है और तौबा मौजूद को मादूम करती है। अल्लाह, अजीब जुमला है, बहुत मुख्तसर जुमला, मैं इसको खोलता हूं। हजरत यूं फरमाना चाहते हैं, हजरत यूं फरमाना चाहते हैं कि इंसान नियत करता है तो जो अमल नहीं किया अल्लाह उस पर भी सवाब अता करता है, तो मादूम को मौजूद कर दिया। और तौबा क्या है? 7 साल का बुरहा, 65 साल का बुरहा, 70 साल का बुरहा, आलम गरगरा शुरू नहीं हुआ, आलम नजा शुरू नहीं हुआ, सकरात शुरू नहीं हुई, उससे पहले तौबा कर लेता है तो अल्लाह शिर्क को भी माफ कर देता है, कुफ्र को भी माफ कर देता है। अजीब, अल्लाह की रहमत बड़ी अजीब है, बड़ी अजीब है। हमारे हजरत से अभी मैंने इसी सफर में सुना, फरमाया अल्लाह जिद्दी नहीं है, अजीब लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, फरमाया अल्लाह जिद्दी नहीं है कि 10 मरतबा तौबा करने के बाद वो ना कह दे। फरमाया उसमें जिद का मादा है ही नहीं। फरमाया पूरी जिंदगी माफी मांगते रहो, वो हर वक्त खुशी से माफ करेगा, खुशी से माफ करेगा। अजीब लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, वो खुशी से माफ। बैहकी शरीफ में रिवायत है, बहुत लंबी रिवायत, बहुत लंबी रिवायत। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हदीस कुदसी में, यबना आदम, आदम की औलाद, मैंने तुझे वजूद दिया, मैं तुझे दुनिया में लाया, और दुनिया में लाने के बाद मैंने तुझे मशीनरियां दी, वजअल लकुम अस्समअ वल अबसार वल अफिदा, नाक कान ये सब मशीनरियां हमको दी। फरमाया इससे मैंने तुझे इल्म दिया, जैसे जैसे तू बड़ा होता रहा, तरक्की करता रहा, इल्म के दर्जात में तेरे लिए खोलता रहा, यहां तक कि तूने बड़ी बड़ी डिग्रियां ले ली, और जब ऊंची ऊंची डिग्रियों पर तू पहुंचा तो अल्लाह ताला हदीस कुदसी में जो लफ्ज इस्तेमाल फरमाते, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह तो फरमाते कि मेरी जबान लड़खड़ाती है उन लफ्जों को पढ़ने से और तर्जमा करने से। फरमाया जब डिग्रियां ले ली, शान आ गई, सोर्सिस हो गए, मालियात के सोर्सिस, यहां से वहां से चारों तरफ से मालियात आ रहा और जवानी भड़क रही है। इदश्तद अजुदक, हदीस के अल्फाज, इदश्तद अजुद, अजुद बाजू। फरमाया जब तेरे बाजू मजबूत हो गए, नाजातनी यबना आदम, तो आदम की औलाद तू मुझसे लड़ने लगा। अल्लाह कह रहा है आदम की औलाद तू मुझसे लड़ने लगा। लड़ने का क्या मतलब? लड़ने का मतलब जब तेरे सोर्सिस हुए, जवानी हुई, तो तू कहने लगा नमाजों से क्या होता है, दीन से क्या होता है, रोजों से क्या होता है, ये तो भूखे मारना है। रोजे वो रखेंगे जिनके वहां खाना ना हो। इन इबादतों की क्या जरूरत जो हज में जा रहे पैसे बर्बाद कर रहे हैं, जो उमड़े पर जा रहे पैसे बर्बाद। इस तरह पर तू लड़ने लगा मेरी शरीयत के बाब में, मेरे कुरान के बाब में। फरमाया जिस वक्त तू मुझसे लड़ रहा था, जिस वक्त तू ये बातें कर रहा था, तो मेरी सारी मखलूक तुझे जलाने के लिए तैयार थी। मेरा आसमान कहता था अल्लाह मुझे इजाजत दे मैं इस पर गिर पड़ूं, मेरी जमीन कहती थी मैं फटूं इसको ले लूं, मेरा आफ्ताब कहता था मैं तुझे जला दूं, लेकिन मैंने अपनी सारी मखलूक को यूं कहा ये मेरा बंदा है तुम्हारा नहीं है। अल्लाह अल्लाह की रहमत, मेरा बंदा है ये मेरा, मेरे हवाले करो, तुम क्या
तुम कुछ ना कहो। फरमाया यहां तक कि तेरी उम्र का एक हिस्सा गुजर चुका, तू बुढ़ापे पर पहुंच चुका, तेरे चेहरे पर नलकियां पड़ी, तेरे पांव लड़खड़ाने लगे, तेरे सोर्सेस बंद होने लगे, दोस्तों की दोस्तियां टूटने लगी। एक हद तक दोस्ती है, फिर दोस्तों की दोस्तियां भी टूट जाती है। तेरी औलाद बेवफा बनने लगी, बीमारियों में घिर गया, तू किसी काम का नहीं रहा। तो अल्लाह कहता है अब इस उम्र के अंदर तू मेरे सामने आया और यूं कहने लगा अल्लाहुम्मग़फिरली, अल्लाह ही कह रहा है, तू मुझे कहने लगा अल्लाहुम्मग़फिरली, ए अल्लाह मेरी मग़फिरत कर दे। तो अल्लाह का जवाब सुनो, अल्लाह कहता है मैं यूं कहता हूं इन्नी इंतज़र तो हादल यौम, मैं तेरे इंतजार में था कि तू कब आए और मैं तुझे माफ कर दूं, तू कब आए और मैं तुझे माफ करूं। कैसा वो अल्लाह, कैसा वो अल्लाह है। हमने अपने उस अल्लाह को हज़रत शाह वसी अल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मल्फूज में लिखा है, दुनिया वालों को आजमाया जरा उसे भी आजमाओ, दुनिया वालों को आजमाया जरा उसे भी आजमाओ, दुनिया वाले आज चाय पिलाकर कल निकाल देंगे, लेकिन वो रब बरसों के पापी को पिछली जिंदगी पर कभी ताना नहीं देता, कभी ये नहीं कहता कि आज तक कहां गया था तू, वो कभी कहता ही नहीं। सारी जिंदगी का गुनहगार इस रमजान के पहले ही रोजे पर माफी मांग ले, अल्लाह कभी ये ताना नहीं देगा कि तू आज तक कहां गया था। बल्कि बाज़ ज़ईफ रिवायतों में मुनब्बहात इब्न हजर में हाफिज इब्न हजर अस्कलानी ने फरमाया कि जब बंदा गुनाह की माफी के लिए चलता है तो अल्लाह कहता है मैं तेरा इस्तकबाल करता हूं। गुनहगार का कोई इस्तकबाल भी करता होगा, अरे मेरी बहन मुझसे नाराज हो जाए और मैं माफी मांगने जाऊं तो पहले तो दरवाजा नहीं खोलेगी, और अगर दरवाजा खोला तो 10 ताने देगी। मेरा भाई अगर माफी मांगने जाऊं तो 10 ताने देगा, इस्तकबाल कोई नहीं करेगा। अल्लाह कहता है मैं गुनहगार का इस्तकबाल करता हूं। कैसा रब है वो, कैसा रब अल्लाह हमें। इसीलिए या इबादी अल्लदीन असरफू अला अनफुसिहिम, या इबादी निस्बत देखिए, या इबादी, या ए मेरे बंदे, जैसे मां कहती है ना मेरे लाल, मेरे प्यारे, मेरे लगते जिगर, मेरे नूरे नजर, मेरे भाइयों, इसका मैं तर्जमा कर सकता हूं लेकिन अल्लाह जिस मोहब्बत से बोल रहा है वो जज्बात में नहीं ला सकता हूं। जिन जज्बात में अल्लाह कह रहा है, जिन मोहब्बत में अल्लाह कह रहा है, वो मैं नहीं पेश कर सकता हूं, वो तो अल्लाह की मोहब्बत है। या इबादी, मेरे बंदे, किसको कह रहा है मेरे बंदे, किसी तहज्जुद गुजार को, किसी नमाजी को, किसी शेखुल हदीस को, किसी मुफ्ती को, ना, अल्लदीना असरफू अला अनफुसिहिम, जिसके गुनाह का ढेर आसमानों तक लगा हुआ है, इसराफ, हद से तजावुज कर चुका है, उसको अल्लाह कहता है मेरे बंदे, मेरे, कितने प्यार से वो कह रहा है मेरे बंदे, मेरे बंदे। तो हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नियत जो है वो मादूम को मौजूद करती है, यानी जो काम तुमने नहीं किया नियत की बुनियाद पर अल्लाह उसका सवाब अता कर देता है। मन हम बे हसनत, इन बुखारी शरीफ की रिवायत है कि जिसने नेकी का इरादा किया और नेकी न कर सका, फलहु हसना, अल्लाह ताला उसको एक नेकी अता फरमा देते। बल्कि आगे अल्लाह के नबी फरमाते वमन हम बे सैयतिन, जिसने गुनाह का इरादा किया और अल्लाह की याद से गुनाह छोड़ दिया, उस पर भी सवाब देता है, उसको भी अल्लाह ताला नेकी अता फरमाते। कैसा अल्लाह है, कैसा रब है, उस रब से ताल्लुक हम जोड़े। उस हमारे हजरत नानोत्वी रहमतुल्लाह अलैह का जुमला मेरे हजरत की जबान मैंने बार बार सुना, हजरत नानोत्वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि भाई छुतभैयों की मोहब्बत का क्या एतबार, जो आज चाय पिलाएं कल थप्पड़ मार दें। फरमाया रब्बे करीम से मोहब्बत करो कि जो कब्र में अपनी आगोश में ले लेगा। क्या प्यार से बोल रहे, क्या प्यार से बोल रहे, अपनी आगोश में ले लेगा। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के मल्फूज में मैंने एक अजीब बात पढ़ी, हज़रत मुफ्ती साहब फरमाते हैं सारी दुनिया बेवफा है, सारी दुनिया बेवफा है, हत्ता के हज़रत तो फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवी और औलाद भी बेवफा है। फरमाया अगर शौहर जवानी में मरता है या बाप जवानी में मरता है तो मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बीवी भी बहुत रोती है और औलाद भी बहुत रोती है, और अगर अल्लाह इसी बाप को उम्र दे, बुढ़ापा आ जाए, तो न बीवी को इतना रोना आता है,
और न बच्चों को इतना रोना आता है। फरमाए क्यों जानते हो? फरमाए जवानी में रोना इसलिए बच्चों को ज्यादा आ रहा था कि अभी तो प्रॉपर्टी नहीं बनी, उससे पहले चला गया। और बुढ़ापे में इसलिए रो रहे हैं, नहीं रो रहे हैं कि सब कुछ है, अब चला भी जाए तो क्या हुआ। हजरत फरमाते हैं बल्कि खातिमा बिल खैर के उनवान से दुआएं करवाते हैं कि जल्दी से अब्बा रवाना हो जाए। फरमाए मालूम यह होता है कि सब बेवफा है। आगे हजरत का जुमला, फरमाए अगर तेरा वफादार है तो अल्लाह उसका रसूल वफादार है। और कैसे फरमाया? फरमाया जब तू कब्र में जाएगा, थोड़े से अमाल लेकर जाएगा, अल्लाह अपनी रहमत की चादर को बिछा देगा और नबी तुझ पर निगाह करके कहेंगे फरिश्तों को, छोड़ दो सवाल करना, ये मेरा उम्मती है, छोड़ दो सवाल करना ये मेरे। इसीलिए हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह इस जुमले पर तो जूम उठते, अगर जब मुफ्ती शबीर साहब से पहले हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कब्र में सवाल कैसे होगा, उसकी पांच किस्में फुकहा ने लिखी है। जबानी सवाल हो जाएगा, मौखिक सवाल। बाजों ने कहा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर मुबारक लाते हैं और बताते हैं कि बताओ ये कौन है। और एक कौल ये भी है कि मरने वाले की कब्र से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तक एक रास्ता हो जाता है, जमीन फाड़ दी जाती और पूछा जाता है कि बताओ वो कौन है। तो सच्चा मोमिन आशिक कहता है कि ये मेरे नबी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और काफिर जो होता है वो कहता है हाय हाय मैं नहीं जानता, लोग कहते थे दुनिया में कोई मोहम्मद आया था, बाकी मैं नहीं जानता कि ये कौन है। हजरत थानवी रहमतुल्लाह ने इस जुमले पर झूम उठे और हजरत ने फरमाया अल्लाह मेरा खातिमा ईमान पर फरमा दे, मरने के बाद मेरे नबी की जियारत जरूर हो जाएगी। इश्क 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 जिसको कहते हैं ना, ये कुछ अजीब ही है, ये दुनिया ही अजीब है, ये तसव्वुफ क्या है। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब बात लिखी है, फरमाया हिदाया भी पढ़ लेते हैं उलमा और शरे विकाया भी पढ़ लेते हैं, सारी किताब पढ़ लेते हैं और कहते हैं हमने फिका पढ़ लिया। फरमाया तसव्वुफ भी फिका है, तसव्वुफ भी, ये खानका जो है जो हजरत की खिदमत में हम हाजिर हुए हैं ये भी फिका है। फरमाया फुकहा ने यूं लिखा कि अल्लाह अकबर कहो और यूं नमाज और रुकू करो और सजदा करो, लेकिन इसमें जान तो फिकहे तसव्वुफ से पैदा होगी। ये जो जाहिरी आमाल हम कर रहे हैं उसमें जान पैदा होती है तसव्वुफ वाले फिका से। अगर तसव्वुफ वाला फिका हमारे पास नहीं है तो रस्मी नमाज तो तपड़ेकार वाली हो जाएगी, बाकी हकीकत नमाज कुछ नहीं होगी। फरमाए ये भी फिका है वो भी फिका है, लेकिन हमने उस फिका को तो बड़ी अहमियत दी। हजरत तो उलमा में कह रहे हैं, फरमाया उस फिका को तो हमने इतनी अहमियत दी कि हिदायत शरीफ के पढ़ने वाले को कहा फकी, लेकिन तसव्वुफ में बैठने वाले को कोई अहमियत नहीं थी, बल्कि खानका को कलअदम करार दिया और यह कहा कि खानका की क्या जरूरत है। फरमाया वहां अमल सिखाया जाता है या रूहानियत सिखाई जाती है, वहां अमल है यहां रूहानियत है। तो हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह इश्क वाला जुमला, फरमाया ईमान पर, हजरत ने इसी पर एक अजीब वाकया भी लिखा है। हजरत फरमाते हैं कि अकबर बादशाह सुबह बहुत परेशान, बेचैन बेचैन बेचैन। अब सारे वज़रा पूछ रहे हैं हजरत बेचैनी की वजह समझ में नहीं आ रही, क्या बात है हजरत इतने परेशान, लेकिन कुछ बता नहीं रहा है। तो बिरबल आया और बिरबल ने कहा नहीं बताना पड़ेगा आपको। तो मन्नत समाजत के बाद बताया कि असल मसला यह हुआ कि रात में मेरे मकान में मेरे कमरे में किंदिल बुझ गई, फानूस लालटेन बुझ गया तो बहुत अंधेरा हुआ, तो मुझे कब्र का अंधेरा याद आ गया। अकबर कह रहा है मुझे कब्र का अंधेरा याद आ गया, इसकी तबीयत पर बड़ी बेचैनी, एक असर है इसका। तो बिरबल ने था तो जहीन चालाक, उसने एक अजीब जवाब दिया अकबर को। उसने कहा कि अच्छा बादशाह सलामत, ये दुनिया में जो रोशनी है, तुम लोग ये कहते हो कि ये रोशनी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से, तो वो नबी इस जमीन पर कितना रहा? कहा 63 साल। तो 63 साल रहने पर आज 1200 साल तक रोशनी है, वही नबी 1200 साल से जमीन के नीचे सोया है तो अंदर में भी सारी जमीन रोशन हो गई है, इसलिए जब आप अपनी कब्र में जाओगे तो तुम्हारी कब्र भी नबी की वजह से रोशन हो जाएगी। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह इसको पेश करके फरमाते हैं था तो जालिम काफिर, लेकिन बात बड़ी पते की कही बिरबल ने, था तो जालिम काफिर लेकिन बात बड़ी पते की कही। फरमाया ये वो हदीस का मफहूम है
जिसको फरमाया गया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कब्र में अगर सामने आए तो यकीनन कब्र में उजाला होने वाला है, रोशनी होने ही वाली है। तो ये इश्क की बात है, अल्लाह हमें वो इश्क नसीब फरमा दे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। वो मोहब्बत, ये जो दुरूद शरीफ पर आ जाता है ना, ये वही इश्क वाली बातें हैं, वो प्यार वाली बातें हैं जिसकी बुनियाद पर ये दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। और हमें भी कहा जा रहा है कि हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके साथ पढ़ने वाले बने। तो तौबा एक वो चीज है कि जो मौजूद को मादूम कर देती है, और नीयत एक वो चीज है जो मादूम को मौजूद कर देती है। तो हुस्न नीयत बड़ी अजीब चीज है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं कि इसी नीयत की वजह से शैतान से हिफाजत होगी। फबिइज्जती का लौगवियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन। शैतान क्या कह रहा है, तेरी इज्जत की कसम मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा लेकिन मुखलसीन मेरे हाथ में नहीं आएंगी। इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, तेरे जो मुखलिस बंदे होंगे। मालूम होता है इखलास वो चीज है जो इंसान को शैतान से भी हिफाजत कर लेती है। अगर शैतान से बचना है तो हम अपनी नीयतों को सही करने वाले बने। और हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का एक जुमला नकल करूं, दिल को बड़ी तसल्ली हो जाएगी। हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने फरमाया कि हजरत शुरू में तो मेरी नीयत बिल्कुल सही होती है, अमल जब शुरू कर देता हूं तो अमल के शुरू करने के बाद थोड़ा सा नीयत में इधर उधर का शुबा पैदा हो जाता है, तो मैं क्या करूं। हजरत का जवाब हमारी तसल्ली के लिए बहुत काफी हो जाएगा। हजरत ने फरमाया कि सही नीयत से अमल शुरू किया है, अब गड़बड़ी के घबराने की जरूरत नहीं, बाद में तौबा कर लेना, बाद में तौबा कर लेना। फरमाया गड़बड़ी को अल्लाह अपने फजल से माफ कर देगा, बहुत तसल्ली हो जाती है इससे। ऐसा होता है खड़े हुए इखलास के साथ बीच में शैतान आ गया और इधर उधर की बातों में डालने लगा, जिसकी वजह से कुछ रियाकारी का शुबा पैदा हो जाता है। फरमाया बाद में तौबा कर लेना, अल्लाह ताला इस तौबा की वजह से दरमियान में जो फुतूर आ गया अल्लाह उसे माफ कर देगा। और नीयत का मसला कैसा है, हजरत हसन बसरी अलैहि रहमा से किसी ने सवाल फरमाया कि हजरत मोमिन ने इबादत भी महदूद की, बहुत काम की बात है, बहुत महदूद इबादत की, 25 साल इबादत, 40 साल, 7 साल, 70 साल इबादत की, और काफिर ने कुफ्र भी महदूद किया 7 साल 70 साल, और अजाब देखो तो दाइमी, उधर जन्नत देखो तो दाइमी। फरमाया महदूद इबादत और महदूद कुफ्र पर सजा भी महदूद होनी चाहिए थी। तो हजरत हसन बसरी अली रहमा ने फरमाया कि मोमिन ने इबादत तो महदूद की है लेकिन नीयत दवाम की थी, इस दवाम की वजह से दाइमी जन्नत मिलेगी। अल्लाह, और काफिर ने कुफ्र तो महदूद किया लेकिन नीयत दवाम की थी इसकी कि मैं हमेशा जीऊंगा, हमेशा कुफ्र करूंगा, तो इसकी नीयत पर इसको दवा में अजाब होने वाला है। तो नीयत एक बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है। हम अपनी नीयतों को हर वक्त सामने रखें, ततोलते रहें कि मेरा कोई अमल अल्लाह की रजा के खिलाफ ना हो जाए, अल्लाह की रजामंदी के खिलाफ ना हो जाए। और हमारा काम कोशिश करना है कि हम अपनी नीयत को सही कर लें, बीच में फुतूर आ जाए तो जैसे शेखुलीन अली रहमान ने बताया तौबा कर लें। और हजरत शेखुलीन ने इस पर एक वाकया भी नकल किया है कि एक बुजुर्ग साहब थे, फरमाया वो जेल खाने में थे, जुमा का दिन आता था तो गुसल करते, कपड़े बदलते और जेल के दरवाजे तक आते और फिर वापस हो जाते। पूछा कि हजरत आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, फरमाया मेरे लिए मैं जितने का मुकल्लफ था इतना मैंने कर लिया, अब आगे अमल मेरे मुकल्लफ में नहीं, मेरे तकलीफ में नहीं है, इसलिए उसका सवाब अल्लाह अपने फजल से मुझे अता फरमा देगा। तो इंसान को अपने बस में जितना है इतना करना चाहिए, अपनी नीयत को बनाने के लिए कुछ तदबीरें करना चाहिए। और तदबीर क्या है, हजरत मुहद्दिसीन ने लिखा तदबीर, मुहद्दिसीन ने इन्नमल आमालु बिन्नियात के ज़ेल में लिखा, फरमाया जिस वक्त कोई भी काम करे चाहे वो इबादात की कबील से हो, मामलात की कबील से हो, यानी मबाह काम हो या इबादत का काम हो, इबादत जैसे नमाज, रोजा, ज़कात, हज, ये सब इबादत हैं, और मबाह काम तिजारत करना या खेती करना या और मकान बनाना या कारोबार करना, ये सब मबाह काम है। फरमाया इससे पहले ये सोच ले कि मुझे इसमें अपने अल्लाह को राजी करना है, बस ये सोच ले
इसके सोच पर अल्लाह की तरफ से अब उसके ऊपर इनाम होते चले जाएंगे, अल्लाह की तरफ से नवाजिशें होती चली जाएगी। तो हदीस शरीफ में भी यही बताया गया, इन्नमल आमाल बिन्नियात, आमाल का मदार ही नियत पर है। आमाल तो जिस्म है, असल रूह जो है वो नियत है। और दूसरी तरफ वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, फरमाया मैं तुमसे इखलास का मुतालबा करता हूं, बड़े से बड़ा अमल, बड़े से बड़ा अमल। और एक बात मेरे हजरत के हवाले से मैं नकल करूं, हजरत ने फरमाया कि दो चीजों का लिहाज किया करो, एक है हुस्न नीयत और एक है नबी का अमल। हुस्न नीयत तो है, लेकिन नबी ने अगर वो काम नहीं किया तो चाहे बड़े से बड़ा अमल क्यों ना हो, लेकिन नबी के जरिए से साबित न होने की वजह से तुम्हारे मुंह पे मार दिया जाएगा। तो हुस्न नीयत भी हो और हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से वो अमल साबित भी हो, वो अमल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित भी हो। हमारे हजरत से मैंने एक वाकया सुना, शाह चिराग अली साहब रहमतुल्लाह अलैह का, बड़ा अजीब वाकया, बड़ा अजीब। बल्कि उससे पहले हजरत का एक और वाकया फरमाया, हजरत शाह अब्दुल जलील साहब मुहद्दिस दहलवी अलैहि रहमा ने किताब तौहीद लिखी और उसके मुकदमे में एक अजीब अपना वाकया लिखा है। फरमाया कि एक मरतबा मैंने ख्वाब देखा कि मैदान हश्र कायम है और फरिश्ते पुकार रहे हैं कि अपनी तस्बीह का सवाब ले जाओ, अपनी तस्बीह का। नाम बोला जा रहा है, जैद आया, बकर आया, खालिद आया, सबको सवाब दिया। शेख अब्दुल जलील फरमाते हैं लेकिन मेरा नाम ही नहीं आ रहा है। फरिश्तों ने दफ्तर लपेट दिया, मैं दौरा दौरा गया कि मैं भी तो तस्बीह पढ़ता था, मेरा सवाब नहीं मिला। फरमाया तुम तस्बीह तो पढ़ते थे लेकिन सुन्नत रसूल पर नहीं पढ़ते थे, इसलिए तुम्हारा सवाब अपनी जगह मुसल्लम। आज तो सुन्नत वालों को सवाब दिया गया। सुन्नत का मतलब, हजरत ने बुखारी शरीफ के सबक में फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 33-33 मरतबा और जो 34 मरतबा है वो है सुन्नत। फरमाया इसके मुताबिक पढ़ोगे तो सवाब मिलेगा, और अगर आपने इसकी रियायत के बगैर पढ़ा तो तस्बीह का सवाब मिलेगा, सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा। अगर दो सवाब लेना चाहते हैं, सुन्नत भी हो और तस्बीह भी हो, तो फरमाया सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक। और हजरत का जुमला है, फरमाया नबी के बर्तन में लेकर के जाओगे तो छोटा अमल बड़ा होगा, और अगर नबी के बर्तन के बगैर जाओगे तो बड़ा अमल भी तुम्हारे मुंह पे मार दिया जाएगा। इसलिए दो चीजें, हुस्न नीयत और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा। अल्लाह हम सबको अपनी नीयतों को खालिस करने की तौफीक अता फरमाए, रजाए मौला के लिए काम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबूक में इरशाद फरमाया कि कुछ लोग मदीने में हैं लेकिन हमारे साथ हैं। फरमाया हजरत कैसे? फरमाया उनकी नीयतें थी आने की, लेकिन उनकी माजूरियां, मजबूरियां, उज़्र, आंखों से नाबीना, जिसकी बुनियाद पर वो आ नहीं सके, लेकिन उनकी नीयतें थी। तो हमें निकलने पर जितना सवाब, अल्लाह उनकी नीयतों पर भी इतना सवाब दे रहा है। हुस्न नीयत, अपनी नीयत को खालिस करो। हमारी हर इबादत, रोजा हो, ज़कात हो, हज हो, हर अमल में अल्लाह की रजा हो, मेरी बात में अल्लाह की रजा हो, तिलावत कुरान में अल्लाह की रजा हो। अल्लाह की रजा के बगैर सारा अमल ये कोई हैसियत नहीं रखता है। और एक मसला सुन लें कि ये जो आमतौर पर हमारे वहां जो टाइम टेबल छपते हैं और उसमें बाकायदा ये नीयत लिखी जाती है, अनासुम गदन लिल्लाह ताला, याद, बहुत सारे बेचारे हमारे आवाम क्या सोचते हैं कि इसके बगैर रोजा होता ही नहीं। याद रखें, जबान से बोलना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नीयत में साबित ही नहीं है। नमाज हो, रोजा हो, बहुत सारे लोग नमाज में भी मैं जोहर की चार रकात, ईशा की चार रकात फर्ज पढ़ता हूं, इस इमाम के पीछे मुंह मेरा काबा, लंबी चौड़ी नीयत करते हैं और इस नीयत में बहुत देर लगा देते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जबानी तौर पर इस तरह की नीयतें साबित नहीं है। नीयत कहते हैं दिल के इरादे को। आप अपने इरादे से आए हैं, मुझे ईशा की नमाज पढ़ना है, मुझे जोहर की नमाज पढ़ना है, आज मुझे रोजा रखना है सुबह में, ये हमारी नीयत हो गई और इसी के ऊपर पूरा मदार है। कल्ब के इरादे पर पूरा मदार है। जबान से
हिदाया के हाशिए में हजरत मौलाना एजाज अली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इतना लिखा है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहीं साबित नहीं, अलबत्ता गफलत का जमाना है तो जबान से बोल लें तो मुस्तहसन होगा, बेहतर होगा, ताकि जबान और दिल में मुआफ़क़त हो जाए। बाकी अगर किसी ने जबान से नहीं भी बोला तो उससे उसके रोजे पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, उसका रोजा हो जाएगा। अल्फाज ही पर नीयत का मदार नहीं है, नीयत नाम है दिल के इरादे का। हमने जो दिल से इरादा किया है यकीनन अल्लाह ताला उस पर इबादतों को कबूल करता है। अल्लाह हमारे इस मुबारक महीने को हुस्न नीयत के साथ गुजारने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अला नबी करीम दुआ दुरूद शरीफ या अल्लाह सल्ली अला सय्यिदना हबीबना शफीअना सल्लल्लाहु मौलाना अलहम्दु लिल्लाह बारिक वसल्लम الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللہ ہم سب کو آپ کی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرما، آپ کی نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما، اللہ آپ کی خوشنودی ہم سب کو نصیب فرما، اللہ آپ ہمارے مطلوب بن جائیے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے محبوب بنا دیجیے۔ اللہ مبارک مہینہ ہم نے کوئی تیاری نہیں کی تھی، اللہ آپ ہی نے عطا فرمایا، تو چاہتا تو اس سے پہلے بھی ہم کو اٹھا سکتا تھا۔ رب کریم آپ نے اپنے فضل سے جب دیا ہے تو مغفرت بھی آپ ہی فرما دیجئے، اللہ مغفرت بھی آپ ہی فرما دیجئے۔ اللہ ہم جیسے کمینوں کو اگر تو دیکھنے پر آیا تو ہم میں سے کوئی مغفرت کے لائق نہیں ہو سکتا ہے، گناہوں کے ڈھیر ہیں اللہ، گناہوں کے ڈھیر ہیں اللہ، لیکن تیری لامحدود کریم اور رحیم ذات جس کی صفات کی کوئی انتہا نہیں ہو سکتی ہے، آپ اپنی لامحدود صفات کی چادر میں ہم سب گنہگاروں کو ڈھانپ لیجئے۔ اللہ ہماری مغفرت فرما دیجئے، ہماری مغفرت فرما دیجئے، ہماری مغفرت فرما دیجئے۔ اللہ آنے والی ہماری زندگی کو بہتر سے بہتر بنا دیجئے، اللہ ہماری زندگی کو بہتر سے بہتر بنا دیجئے۔ اللہ ہمیں سچا متبع رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنا دیجئے، اللہ ہمیں شریعت کے سچے اور پکے تابعدار بنا دیجئے۔ اللہ یہ جوانوں کا مجمع ہے، شاب نشأ فی عبادت اللہ تعالیٰ، تیرے حبیب ہی نے تو فرمایا ہے، اللہ ان کی جوانی کو قبول فرما لے، اللہ ان کی جوانی کو قبول فرما لے۔ اللہ ہمیں تو خالی ہاتھ واپس نہ کر، آج پہلی رات ہے اللہ، پہلی رات ہے، اللہ ہمیں خالی ہاتھ واپس نہ کر۔ تو نے ہی تو خود قرآن میں کہا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، مانگنے والے کو جھرکنا مت۔ اللہ آپ بھی ہمیں جھرک کر نہ نکال دیجئے، اللہ ہمیں عطا فرما دیجئے، ہم مغفرت کے بھوکے ہیں، اللہ ہم مغفرت کے بھوکے ہیں۔ اللہ چتنی روتی پر زندگی گزر سکتی ہے لیکن تیری ناراضگی کے ساتھ نہیں گزر سکتی ہے، آپ اپنی رضامندی کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرما دیجئے۔ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے، اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے، اللہ ہمارے بیماروں کو شفا دائمہ مستمرہ عطا فرما، اللہ ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرما، اللہ ہمارے حضرت کی عمر میں برکتیں عطا فرما، صحت عطا فرما، عافیت عطا فرما۔ اللہ تیرے حبیب کے فرمان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اولیاء اللہ کے وسیلے سے تو دعائیں قبول کرتا ہے۔ اے اللہ آج اس مجلس میں اس تیری بزرگ شخصیت کے وسیلے سے ہم دعا مانگ رہے ہیں کہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے، اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے، اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے۔ اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما، ہم سب کو اپنے اکابر سے استفادہ کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ صلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر